जय हिंद साथियों, एसएससी सीजीएल टीयर 2 मेन के एग्ज़ाम के 3 मार्च के जो है इवनिंग से टाइपिंग टेस्ट समाप्त हो चुका है। बच्चों से लाइव एनालिसिस लेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि पेपर का क्या टॉपिक पूछा गया था, कैसा हुआ है टाइपिंग 4 दिन पहले पता चला था तो अच्छा नहीं हुआ। कितना स्ट्रोक बन रहा था? सबका 2000 बना है, हमारा 1400 बना है। 1400 बना है। अच्छा था। 4 ही दिन में 1400 बन गया। तो पहले मोबाइल पे टाइपिंग करते ही थे। चलिए थैंक यू। कैसा हुआ टाइपिंग? अच्छा हुआ। कितना स्ट्रोक बन रहा था? 2002। टॉपिक किससे रिलेटेड था? टॉपिक था वाटर एनिमल्स। अच्छा। कितने दिन से टाइपिंग की तैयारी कर रहे थे आप? हम 1 मंथ। 1 मंथ से। अच्छा, कुछ ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर था क्या? नहीं, कुछ भी नहीं, थोड़े से नंबर्स थे बस। सुबह का पेपर कैसा था? सुबह का भी ठीक था, मॉडरेट। कौन सा सेक्शन ज़्यादा टफ था? जीएस। करंट अफेयर से कितने प्रश्न थे बट ज़्यादा रीसेंट के नहीं थे। कितना क्वेश्चन आपका हुआ है सुबह? टोटल 107। चलिए थैंक यू। बताइए कुछ, कैसा हुआ टाइपिंग? अच्छा हुआ है। 2004 के स्ट्रोक्स हुए हैं। 2004 स्ट्रोक बन रहा था? हाँ, मेरा वही बना हुआ। कीबोर्ड में प्रॉब्लम था, काफ़ी स्टूडेंट के प्रॉब्लम था। कीबोर्ड में दिक्कत था? हाँ, हार्ड। क्या दिक्कत था? काफ़ी हार्ड था, काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम थी। मेरा भी प्रॉब्लम था, लेकिन मैंने पहले किया हुआ है एनटीपीसी में। तो इस वजह से कर ली। कितने दिन से तैयारी कर रहे थे? इसका सीरियल का नहीं, टाइपिंग का। टाइपिंग तो हमको बस वो करना था, प्रैक्टिस करना था, पहले से किया हुआ है ना एनटीपीसी CBT 2 में। सुबह कितना अटेम्प्ट हुआ था आपका? सुबह एक सेक्शन में 60 में 52 और 75 में 61 और कंप्यूटर में 12। ओवरऑल कितना हो गया था? ओवरऑल जो कैलकुलेट करना पड़ेगा इसको। चलिए थैंक यू। आपका भी हुआ है? जी। कैसा हुआ टाइपिंग? टाइपिंग तो बहुत अच्छा था, इजी लेवल था, ज़्यादा भारी नहीं था। स्ट्रोक क्या बन रहा था? स्कोर हम लोग जो फर्स्ट अटेम्प्ट में जो दिए 134 मेरा आया। टोटल हम जो अटेम्प्ट किए 134 और दूसरा तो टाइपिंग टेस्ट था तो पूरा अटेम्प्ट हो गया। कितने दिन से टाइपिंग कर रहे थे? टाइपिंग 1 महीने पहले से कर रहे थे। 1 महीने पहले से। स्ट्रोक कितना बन रहा था? मेरा तो 1989 के आसपास में स्ट्रोक बना है। 1989। एक्यूरेसी क्या रही होगी लगभग? एक्यूरेसी 100% है, गलती नहीं। 100%? एक भी गलती नहीं? नहीं, गलती नहीं हुई है। सुबह कितना अटेम्प्ट किए थे आप क्वेश्चन? वही बता रहे, 134 सुबह में अटेम्प्ट हुआ था। उसमें मात्र एक कंप्यूटर का जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा हाई लेवल का आ रहा है। कंप्यूटर हाई लेवल उसमें वायरस वगैरह का से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इंटरनेट बैंकिंग वगैरह से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जीके जीएस में क्या आ रहा था? जीके जीएस जो हिस्ट्री लेवल है, जो पुराना हिस्ट्री है, पॉलिटी है, उन्हीं में से अनुच्छेद वगैरह है, उनसे ही क्वेश्चन पूछा गया है। मैथ का भी बहुत ईजी है, मैथ का लेवल बहुत ईजी है, बहुत ही आसानी से किया जा सकता है। 1 लाइनर क्वेश्चन आ रहा है। आपका भी कीबोर्ड का हार्ड था? नहीं, शिफ्ट बहुत इजी था। बस लास्ट में जो 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट करना था कंप्यूटर का, वही सभी के लिए टफ रहा है। हम आपस में अपने दोस्तों से भी बात किए तो कंप्यूटर का लेवल थोड़ा सा टफ था। एक टाइपिंग में आपका भी कीबोर्ड हार्ड था? टाइपिंग का मेरा कीबोर्ड पहले हार्ड था तो मैंने अपना टाइपिंग कीबोर्ड बदलवा लिया था और बाद में हमको अच्छा कीबोर्ड मिल गया था। थैंक यू। कैसा हुआ है? टाइपिंग अच्छा हुआ है। कितना स्ट्रोक बन रहा था? स्ट्रोक 2000 में 1900 के करीब हुआ है। 1900। टॉपिक क्या था? टॉपिक शिप के बारे में दिया था। एक्यूरेसी लगभग कितनी होगी? एक्यूरेसी 80% करीब। ये कितने दिन से टाइपिंग कर रहे थे? 1 महीने से। 1 महीने में हो गया? अच्छा। हाँ सर। सुबह वाले में कितना अटेम्प्ट हुआ है क्वेश्चन? सुबह वाला में 45 में 38 के करीब हुआ था। टोटल ओवरऑल सुबह? ओवरऑल का तो ध्यान नहीं दिया था। चलिए थैंक यू। कैसा हुआ टाइपिंग? टाइपिंग ठीक था। अच्छा हुआ। स्ट्रोक कितना बन रहा था? मेरा 1959 बना।